राजस्थान और मध्य प्रदेश में खांसी की दवा में मिला खतरनाक केमिकल कफ सिरप लेने से पहले जान लें ये जरूरी बातें। इस केमिकल का नाम है डायथिलीन ग्लाइकॉल। ये वही केमिकल है जो अगर शरीर में चला जाए तो ये किडनी फेलियर, लिवर डैमेज और यहाँ तक कि मौत का कारण भी बन सकता है। इसीलिए कफ सिरप को लेकर इन बातों का खास ध्यान रखें। हमेशा डॉक्टर की सलाह पर ही कफ सिरप लें। खांसी जुकाम होने पर खुद से दवा लेने से बचें। बच्चों के लिए अलग सिरप इस्तेमाल करें क्योंकि बच्चों और बड़ों की दवा की मात्रा अलग होती है। 2 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप न दें। कफ सिरप को पीने से पहले उसका लेबल और एक्सपायरी डेट जरूर देखें। किसी लोकल या अनजान ब्रांड से परहेज करें। असली और रजिस्टर्ड कंपनी का सिरप ही खरीदें। जरूरत से ज्यादा मात्रा में कफ सिरप लेना नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए डॉक्टर की बताई डोज ही लें। सिरप को सही जगह स्टोर करना भी जरूरी है। इसे हमेशा ठंडी और सूखी जगह पर रखें। अगर सिरप पीने के बाद कोई रिएक्शन दिखे तो तुरंत डॉक्टर को दिखाएं।